हेलो एवरीवन, वेलकम टू एग्जाम फॉर्म एकेडमी। एग्जाम फॉर्म एकेडमी के आज इस वीडियो में हम देखेंगे सामान्य अध्ययन यानी कि जीएस का पार्ट 3। इससे पहले हमारे 2 पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं। अगर आप उन वीडियोज़ को नहीं देखें तो उन वीडियोज़ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। इस सीरीज में जो हम करंट क्वेश्चन कवर करेंगे वो सामान्य अध्ययन के होंगे और बार बार जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं उन्हीं क्वेश्चनों को हम कवर करेंगे। ये सभी क्वेश्चन आगामी सभी परीक्षाएं, चाहे रेलवे, एसएससी, जेईई हो या एनटीपीसी हो या यूपी ट्रिपल एससी का कोई एग्जाम हो या किसी भी अन्य स्टेट का एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो यानी कि पार्ट 3। आज का पहला क्वेश्चन है कि आगरा शहर को किसने बसाया था। तो आगरा शहर जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो इसको बसाया था सिकंदर लोदी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि आगरा शहर किस नदी के किनारे स्थित है। तो आगरा शहर जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। किस नदी के किनारे? यमुना नदी के किनारे स्थित है। और एक क्वेश्चन और याद रखना, आगरा में है स्थित है ताजमहल, जो कि दुनिया के 7 अजूबों में से एक है और ताजमहल को बनवाया था शाहजहां ने। दूसरा क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि शाहजहां ने ताजमहल को किसकी याद में बनवाया था। तो उत्तर होगा मुमताज की याद में। और एक क्वेश्चन और याद रखना कि जो ताजमहल है ये वर्ल्ड यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है। इसके अलावा आगरा में 2 चीज़ें और हैं जो कि आपको याद रखना। पहला फतेहपुर सिकरी और बुलंद दरवाज़ा आगरा फोर्ट। ये आगरा फोर्ट और बुलंद दरवाज़ा जो है इसको बनवाया था अकबर ने। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि फतेहपुर सिकरी या बुलंद दरवाज़ा को या आगरा फोर्ट किसने बनवाया था। तो उत्तर होगा अकबर ने। और अगर पूछा जाए ताजमहल को किसने बनवाया था तो उत्तर होगा शाहजहां। तो इतनी बातें आपको याद रखना है और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 ये है कि दिल्ली में स्थित शांति वन जो है ये किसकी समाधि है। तो शांति वन जो है ये जवाहरलाल नेहरू की समाधि है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। जवाहरलाल नेहरू जो थे ये हमारे पहले प्रधानमंत्री थे, भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। और आपको 2-3 और समाधि याद रखना, जैसे इंदिरा गांधी की जो समाधि स्थल है उसका नाम है शक्ति स्थल, लाल बहादुर शास्त्री जी की जो समाधि स्थल है उसका नाम है विजय घाट, राजीव गांधी की जो समाधि है उसका नाम है वीर भूमि, महात्मा गांधी की जो समाधि स्थल है उसका नाम है राजघाट। इसके अलावा एक और आपको याद रखना, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं इनकी जो समाधि स्थल है उसका नाम है चैत्र भूमि, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। तो इतने आपको क्वेश्चन याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर गुजरने वाली कौन सी नदी है। तो ये है नर्मदा नदी। जो नर्मदा नदी है ये विंध्याचल और सतपुड़ा के पहाड़ियों से बीच से गुजरती है। और अब आपको नर्मदा से रिलेटेड कुछ फैक्ट याद रखना। नर्मदा नदी भारत की सबसे सीधी रेखा में बहने वाली नदी है। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है गुजरात और मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किसे कहा जाता है। तो उत्तर होगा नर्मदा नदी को। नर्मदा नदी को गुजरात और मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है। इसके अलावा क्वेश्चन एक और पूछा जाता है कि नर्मदा नदी वेस्टर्न फ्लोइंग या ईस्टर्न फ्लोइंग नदी है। तो नर्मदा नदी जो है वेस्टर्न फ्लोइंग यानी कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों में से एक है। अब मैं आपको बताता हूँ 2-3 नदियाँ जो कि पश्चिम की ओर बहती हैं और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, साबरमती नदी, माही नदी और लूनी नदी। ये इतनी नदियाँ जो हैं ये वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर हैं और सभी जो भारत में नदियां हैं वो ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर हैं। तो एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, जो वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर यानी कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं उनमें से नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, साबरमती नदी, माही नदी और लूनी नदी। और जो नर्मदा नदी है ये अमरकंटक जगह पड़ता है मध्य प्रदेश में, वहाँ से निकलती है। इसके अलावा नर्मदा नदी पे एक बांध बना है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। उस बांध का नाम है सरदार सरोवर डैम। तो सरदार सरोवर जो बांध है ये स्थित है नर्मदा नदी पे। और नर्मदा नदी पे कहाँ? तो उत्तर होगा गुजरात में। तो इतने बातें आपको याद रखना है।
और जो कोसी नदी है इसको बिहार का शोक भी कहा जाता है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। और गोदावरी नदी जो है ये नासिक महाराष्ट्र से निकलती है। इसको दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी दामोदर नदी पे। और दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक भी कहा जाता है। और बिहार का शोक कोसी नदी को, असम का शोक ब्रह्मपुत्र नदी को, इसके अलावा उड़ीसा में जो नदी बहती है वो है महानदी, तो महानदी को कहा जाता है उड़ीसा का शोक। तो 4-5 नदी आपको याद रखना है। दामोदर नदी पश्चिम बंगाल का शोक, महानदी उड़ीसा का शोक, ब्रह्मपुत्र नदी असम का शोक, कोसी नदी बिहार का शोक। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कावेरी नदी जल विवाद किन 2 राज्यों के बीच है? तो जो कावेरी नदी जल विवाद है ये कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य के बीच है। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। यमुना नदी जो है ये गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। और यमुना नदी के किनारे जो स्थित शहर हैं उनमें से मथुरा, आगरा, दिल्ली, ये 3 शहर हैं जो मेनली यमुना नदी के किनारे स्थित हैं। और यमुना नदी जो है ये उत्तर प्रदेश में एक जगह पड़ता है जिसका नाम है प्रयागराज। प्रयागराज में ये गंगा नदी के साथ मिलती है। और जो यमुना नदी है ये गंगा की सहायक नदी है। और ये इतना गंदी हो चुकी है इसलिए इसको गंदा नाला के नाम से भी जाना जाता है। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 ये है कि भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र यानी कि एटॉमिक पावर स्टेशन कौन था? तो ये था तारापुर परमाणु संयंत्र जो कि है महाराष्ट्र में स्थित है। इसके अलावा एक आपको न्यूक्लियर पावर प्लांट याद रखना है, न्यूक्लियर पावर प्लांट, जो कि उसका नाम है गोरखपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट। गोरखपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि गोरखपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ स्थित है? तो सबसे पहले ऑप्शन में रहता उत्तर प्रदेश। जी नहीं, ये जो गोरखपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये उत्तर प्रदेश में नहीं, ये स्थित है हरियाणा में। एक जगह पड़ता है हरियाणा में, वहाँ पे स्थित है। और जो उत्तर प्रदेश का गोरखपुर है वहाँ पे स्थित है दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म। तो ये 2 क्वेश्चन अलग अलग हैं, आपको याद रखना। अगर क्वेश्चन पूछा जाए दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ है तो उत्तर होगा गोरखपुर, उत्तर प्रदेश। अगर पूछा जाए गोरखपुर न्यूक्लियर पावर स्टेशन कहाँ तो उत्तर होगा हरियाणा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, एक क्वेश्चन यहाँ से और बचता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो भारत का पहला स्थापित एटॉमिक पावर प्लांट था तारापुर, ये किस देश की सहायता से बनाया गया था? तो ये स्थापित किया गया था अमेरिका यानी कि USA की सहायता से। तो ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है। अगला, अब आपको मैं बताता हूँ 4-5 पावर स्टेशन जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ से क्वेश्चन ये पूछा जाता है ऐसे कि कुंडम जो न्यूक्लियर पावर स्टेशन है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको राज्य याद रखना है। ककरापार गुजरात, कयगा नेशनल न्यूक्लियर पावर स्टेशन कर्नाटका, कुंडनकुलम न्यूक्लियर पावर स्टेशन तमिलनाडु, नरोरा न्यूक्लियर पावर स्टेशन उत्तर प्रदेश, जैतापुर न्यूक्लियर पावर स्टेशन महाराष्ट्र और गोरखपुर, जिसकी मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, गोरखपुर न्यूक्लियर पावर स्टेशन हरियाणा। ये इतने आपको याद रखना है। इनमें मेनली बस राज्य याद रखना कि किस राज्य में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो 2 चीज़ें आपको याद रखना है, अजंता की गुफाएं और एलोरा की गुफाएं। अजंता की गुफाएं और एलोरा की गुफाएं ये दोनों स्थित हैं औरंगाबाद जिला महाराष्ट्र में। यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। तो उत्तर होगा औरंगाबाद जिला, औरंगाबाद जिला। और ये जो दोनों जगह हैं अजंता और एलोरा, ये हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट। इसके अलावा एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जो अजंता की गुफाएं किस धर्म से संबंधित हैं? तो अजंता की गुफाएं संबंधित हैं बुद्ध धर्म से। इसके अलावा जो एलोरा की गुफाएं हैं ये संबंधित हैं बुद्ध धर्म से, जैन धर्म से और हिंदू धर्म से। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो अजंता गुफाएं सिर्फ बुद्ध धर्म से और एलोरा की गुफाएं बुद्ध, जैन और हिंदू तीनों धर्मों से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7।
क्वेश्चन नंबर 7 ये है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था। तो ब्रह्म समाज की स्थापना किया था राजा राममोहन राय ने, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था। तो राजा राममोहन राय को जो राजा की उपाधि है ये दिया था अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय ने राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि दिया था, क्योंकि ये कोई राजा नहीं थे, इनको जो राजा नाम है इनके ये उपाधि है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था। तो उत्तर होगा अकबर द्वितीय। अब आपको मैं 2-3 संस्थाएं बताता हूं जो कि आपको याद रखना है। ब्रह्म समाज की स्थापना किया था राजा राममोहन राय ने। इसके अलावा आर्य समाज की स्थापना किया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि विवेकानंद जी ने किस संस्था की स्थापना किया था। तो स्वामी विवेकानंद जी ने किया था रामकृष्ण परमहंस संस्था की स्थापना। और एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि स्वामी विवेकानंद जी के गुरु कौन थे। तो स्वामी विवेकानंद जी के जो गुरु थे उनका नाम था रामकृष्ण परमहंस। उन्हीं के नाम पे रामकृष्ण परमहंस संस्था का निर्माण किया था। तो यह आपको याद रखना है। ब्रह्म समाज राजा राममोहन राय, आर्य समाज स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद जी। इतने क्वेश्चन आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन नंबर 8, जो लोसांग उत्सव है ये किस राज्य में मनाया जाता है। तो जो लोसांग उत्सव है ये मनाया जाता है सिक्किम राज्य में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अब आपको यहाँ से 2 क्वेश्चन याद रखना। पहला क्वेश्चन, जो सिक्किम राज्य भारत का सबसे छोटा राज्य है जनसंख्या की दृष्टि में, क्योंकि जो सिक्किम की जनसंख्या है वो लगभग 6 लाख। तो जो सिक्किम राज्य है सबसे छोटा राज्य है जनसंख्या की दृष्टि से। और जनसंख्या की दृष्टि से जो सबसे बड़ा राज्य है भारत का वो है उत्तर प्रदेश। इसकी जनसंख्या है करीब करीब 9.8 करोड़। और भारत का जो सबसे छोटा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से वो है गोवा। और भारत का जो सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से वो है राजस्थान। और एक क्वेश्चन और सिक्किम से याद रखना ये कि सिक्किम के जो मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है पवन कुमार चामलिंग। पवन कुमार चामलिंग भारत के किसी भी राज्य के सबसे लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री हैं, क्योंकि ये 1994 से लगातार सिक्किम राज्य के पिछले 24 साल से मुख्यमंत्री बने हैं। तो ये अभी किसी एग्जाम में क्वेश्चन ही पूछा गया था कि वो कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जो कि सबसे लंबे समय तक कार्यकाल पे बने रहें। तो उत्तर होगा सिक्किम के मुख्यमंत्री जिनका नाम है पवन कुमार चामलिंग। ये 1994 से अब तक यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं। और इनकी पार्टी का नाम याद रखना, इनकी पार्टी का नाम है सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट, SDF। पवन कुमार चामलिंग की जो पार्टी है उसका नाम है SDF, सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट। हाँ, सिक्किम में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है कंचनजंगा। तो कंचनजंगा जो चोटी है ये सिक्किम राज्य में स्थित है और ये हिमालय रेंज की भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और ये दुनिया की सबसे तीसरी ऊंची चोटी है और भारत की पहली। इसके अलावा सिक्किम राज्य के एक खिलाड़ी हैं जिनका नाम है बाईचुंग भूटिया। तो जो बाईचुंग भूटिया हैं ये फुटबॉल खेल से संबंधित हैं और ये सिक्किम राज्य के हैं। इसके अलावा 2-3 और आपको फेस्टिवल याद रखना। पहला हॉर्नबिल फेस्टिवल, हॉर्नबिल फेस्टिवल। तो ये जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है ये मनाया जाता है नागालैंड में। ओनम जो त्यौहार है ये मनाया जाता है केरल में। इसके अलावा पोंगल POANGL पोंगल जो त्यौहार है ये मनाया जाता है तमिलनाडु में। और एक त्यौहार और जलीकट्टू भी तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, लोकसभा का उम्मीदवार बनने के लिए अल्पतम यानी कि मिनिमम आयु क्या होनी चाहिए। तो एक बार मैं फिर से आपको चार्ट बता देता हूँ। हमारा जो संसद है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं पार्लियामेंट में 2 सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो मिनिमम आयु चाहिए वो होनी चाहिए 25 वर्ष। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो मिनिमम आयु चाहिए वो चाहिए 30 वर्ष। इसीलिए एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि लोकसभा की
मैक्सिमम सीटें कितनी हैं? तो लोकसभा की जो मैक्सिमम सीटें हैं वो हैं 552 और राज्यसभा की जो मैक्सिमम सीटें हैं वो हैं 250। और अभी अप्रैल मई में जो चुनाव होने वाले हैं वो होने वाले हैं लोकसभा के चुनाव। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया कि लोकसभा का उम्मीदवार बनने के लिए मिनिमम आयु कितनी चाहिए? तो उत्तर होगा ए 25 साल। राज्यसभा का बनने के लिए 30 साल और भारत का राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए जो आयु चाहिए वो चाहिए 35 साल। और भारत में वोट डालने का जो अधिकार मिलता है वो मिलता है 18 साल पे। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ग्राम पंचायत का या म्यूनिसिपैलिटी का चुनाव लड़ने के लिए कितनी उम्र चाहिए? तो उत्तर होगा 21 साल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 ये है कि भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो जो भूगोल का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ ज्योग्राफी, तो ये कहा जाता है इरास्टोथनीज को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ये। और हेरोडोटस को कहा जाता है इतिहास का पिता। और एक क्वेश्चन ये याद रखना कि जो होम्योपैथिक दवाएं हैं, तो होम्योपैथिक दवाओं का फादर किसे कहा जाता है? तो होम्योपैथिक दवाओं का फादर कहा जाता है सैमुअल हानेमन को। सैमुअल हानेमन को कहा जाता है होम्योपैथिक दवाओं का फादर। इसके अलावा जो योगा है, योगा का फादर कहा जाता है पतंजलि को। और एक क्वेश्चन और, जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है, श्वेत क्रांति, तो श्वेत क्रांति का जो फादर भारत में कहा जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। श्वेत क्रांति का जो जनक कहा जाता है भारत में वो कहा जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। और एक और, ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति का जो जनक कहा जाता है भारत में, उनका नाम है डॉक्टर एम.एस. स्वामीनाथन, डॉक्टर एम.एस. स्वामीनाथन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है? तो ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर पूछा जाए जनसंख्या की दृष्टि से तो उत्तर होगा उत्तर प्रदेश। अगर पूछा जाए क्षेत्रफल की दृष्टि से तो उत्तर होगा राजस्थान। अब जैसे पूछा जाए आपको टिक लगा देना है वहाँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो चोटी नहीं, मीनार। भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन है? तो उत्तर होगा कुतुब मीनार। भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है कुतुब मीनार। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और ये दिल्ली में स्थित है। यहाँ से दो क्वेश्चन और पूछे जाते हैं कि कुतुब मीनार को बनवाया किसने था? तो कुतुब मीनार का जो बनवाने का शुभारंभ किया था वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक, और इनकी मृत्यु हो गई थी इसके कंप्लीट होने से पहले। तो इसका जो कार्य कंप्लीट करवाया था इल्तुतमिश ने। तो ये दो क्वेश्चन आपको याद रखना है कि कुतुब मीनार का जो कार्य प्रारंभ करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने और इसको कंप्लीट करवाया था इल्तुतमिश ने। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। और जो चार मीनार है ये स्थित है हैदराबाद तेलंगाना में, और जो झूलता मीनार ये भारत में नहीं स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। भारत का सबसे लंबा बांध कौन है? तो भारत का जो सबसे लंबा बांध है वो है हीराकुंड बांध, जो कि स्थित है महानदी उड़ीसा में। महानदी पे स्थित है उड़ीसा राज्य में। और भारत का जो सबसे ऊंचा बांध है वो है टिहरी बांध, जो कि उत्तराखंड राज्य में स्थित है। तो ये भी क्वेश्चन याद रखना। भारत का जो सबसे ऊंचा बांध है वो है टिहरी बांध, जो कि स्थित है उत्तराखंड राज्य में। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो भाखड़ा नांगल बांध है किस नदी पे स्थित है? तो भाखड़ा नांगल जो बांध है ये स्थित है सतलुज नदी पे। किस राज्य में? हिमाचल प्रदेश में। और हाँ, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि नागार्जुन सागर बांध किस नदी पे स्थित है? तो नागार्जुन सागर जो बांध है ये स्थित है कृष्णा नदी पे। कहाँ? तेलंगाना राज्य में। और सरदार सरोवर डैम में बता ही चुका हूँ। सरदार सरोवर जो डैम है ये स्थित है नर्मदा नदी पे और गुजरात राज्य में। इसके अलावा नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पे तेलंगाना राज्य में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। नीति आयोग कब बनाया गया था? तो नीति आयोग बनाया गया था 1 जनवरी 2015 को। किसकी जगह पे? प्लानिंग कमीशन की जगह पे। प्लानिंग कमीशन की जगह पे। प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके 1 जनवरी 2015 को बनाया गया था नीति आयोग। और दूसरा क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? तो नीति आयोग का फुल फॉर्म है नेशनल इंस्टीट्यूशंस फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया। नेशनल इंस्टीट्यूशन फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया। और जो नीति आयोग का हेड यानी कि प्रेसिडेंट या
अध्यक्ष जो होता है वो होता है भारत का प्रधानमंत्री। ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध को आप सभी लोग जानते होंगे। गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम था सिद्धार्थ, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। और गौतम बुद्ध के जो पिता का नाम था वो नाम था सिद्धोधन। गौतम बुद्ध की जो माता जी का नाम था वो नाम था महामाया। और गौतम बुद्ध जी की जो पत्नी का नाम था वो नाम था यशोधरा। और गौतम बुद्ध जी के जो पुत्र का नाम था वो नाम था राहुल। तो 4 क्वेश्चन आपको याद रखना है। गौतम बुद्ध जी का वास्तविक नाम जो था वो था सिद्धार्थ, इनके पिताजी का नाम था सिद्धोधन, इनकी माता का नाम था महामाया, इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा और इनके पुत्र का नाम था राहुल। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था लुम्बिनी, नेपाल में। और गौतम बुद्ध जी की जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी कुशीनगर, उत्तर प्रदेश में। कुशीनगर, उत्तर प्रदेश में। और गौतम बुद्ध जी को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो हुई थी बोध गया, बिहार में। और गौतम बुद्ध ने जो सबसे ज़्यादा अपने सरमन यानी कि जो स्पीच दिए हैं वो दिए हैं वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो गौतम बुद्ध ने अपने स्पीच दिए हैं उसमें कौन सी भाषा का प्रयोग किया है? तो गौतम बुद्ध ने जो अपने स्पीच में भाषा का प्रयोग किया है वो है पाली भाषा। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। तो इस प्रकार से इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना से जितना हो सके शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए न्यूनतम आयु क्या चाहिए? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक बात और, अगर अभी तक हमारे चैनल एग्जाम फॉर्म एकेडमी को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये मेरा जो जीके यानी कि जीएस का सीरीज है आपको डेली सुबह 6 बजे वीडियो मिल जाएगा। इसके बाद बहुत से मैं करंट अफेयर भी लाने वाला हूँ। पिछले 6 महीने का एक मैं वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं पिछले 6 महीने का वीडियो करंट अफेयर के क्वेश्चन कवर करूँगा, क्योंकि रेलवे का एग्जाम है और रेलवे में जो करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पिछले 1-1.5 साल के पूछे जाते हैं। इसके अलावा मैं उत्तर प्रदेश का एक स्पेशल करंट अफेयर का वीडियो लाऊंगा क्योंकि उत्तर प्रदेश के बहुत से एग्जाम आने वाले हैं। और इसके साथ ही साथ और भी मैं वीडियो लाने वाला हूं करंट अफेयर के डेली बेसिस पे। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर वीडियो का आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। सो फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड गुड लक फॉर योर एग्जाम।